सुंदर रूप बड़ा भोले का, महिमा अपनी लेती है। इस जग में सबसे सुंदर शिव पार्वती की जोड़ी है। नमस्कार, स्वागत है आपका स्टेट न्यूज नंबर 1 में। मैं हूं आपके साथ आशुतोष राय। इस समय हम मौजूद है बनकटा के शिव मंदिर पे, और शिव मंदिर पे ये श्री राम कथा का आयोजन जो हुआ है, भव्य रूप से ये आयोजन जो हुआ है, आपको बता देते हैं कि वृंदावन से सुदर्शनाचार्य महाराज जी यहाँ पे मौजूद हैं, और साथ में अयोध्या धाम से स्वाति शुक्ला जी, जो कि हर रोज कथा का प्रवचन यहाँ पे होता है। और आपको बता देते हैं कि यहाँ पे मेला का आनंद उठाने के लिए आपके लिए बहुत सारे यहाँ पे झूले लगे हुए हैं, बच्चों के खेलने वाले लगे हुए हैं। मीना बाजार का आपका सब कुछ की तस्वीरें आपको दिखाएंगे, जो कि क्या क्या यहाँ पे लगा हुआ है। मीना बाजार लगा हुआ है, आपको सस्ते दामों में घरेलू सामान यहाँ पे मिल जाएगा। आपको ये भी बता देना चाहते हैं कि जो सुदर्शनाचार्य महाराज जी वृंदावन से आए हुए हैं, और वृंदावन से आके यहाँ पे जो आचार्य का काम कर रहे हैं, वहीं आपको बता देते हैं कि उनकी कथा और वाणी आप नहीं सुने तो फिर क्या सुनिएगा। रात की कथा जो हम लाइव दिखाए थे, वो आज फिर से हम लाइव आने वाले हैं। 7 बजे से हम पूरी लाइव तस्वीरें आपको दिखाएंगे, जो कि पूरी लाइव तस्वीरों के माध्यम से आपको कथा सुनवाएंगे। और अभी फिलहाल आप देख लीजिए, अगर इस मेला में नहीं आए तो फिर कहाँ के मेला आप देखें। बनकटा के शिव मंदिर के प्रांगण में आप सभी का स्वागत है। आपको बता देना चाहते हैं जो कि सुदर्शनाचार्य महाराज जी, जो कि वृंदावन से आए हुए हैं, और स्वाति शुक्ला जी अयोध्या धाम से आई हुई हैं। वहीं आपको बता देते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे 7 दिनों के अंदर ये मेला का आयोजन रखा गया है, और मेला का आनंद आप लोग उठाने के लिए देखिए कितनी सारी यहाँ पे व्यवस्थाएं की गई है, जो कि झूला से लेके हर चीज़ की आपको व्यवस्था मिलेगी। और 7 दिन, सबसे बड़ी बात है कि सुदर्शनाचार्य महाराज जी के रहते हुए 7 दिन के अंदर ये मेला का आयोजन रखा गया है। और आपको बता देते हैं कि इस मेला का आनंद अगर आप नहीं उठाए तो फिर कौन उठाएगा। आपने बहुत सारा मेला देखा होगा, बहुत सारे दिनों से प्रचार होता है, प्रसार होता है। आपको बता देना चाहते हैं कि महीनों, 2 महीनों, 3 महीनों पहले से प्रचार होता है, लेकिन यहाँ पे सुदर्शनाचार्य महाराज जी के कहने पे यहाँ पे 7 दिनों के अंदर में ये मेला का आयोजन किया गया है। और साथ में आप देखिए कितनी सारी आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, जो कि आप कल कलश यात्रा भी देखे थे, और आज फिर से आपको हम मेला का तस्वीरें दिखा रहे हैं। देखिए कैसे मेला का तस्वीरें आप तक प्रसारण कर रहे हैं। और साथ में आपको बताते हैं कि स्वाति शुक्ला जी की वाणी तो गजब की वाणी है, जो कि जब कथा कहती हैं तो लोग झूम उठते हैं। और साथ में सुदर्शनाचार्य महाराज जी भी कथा कहते हैं, लोगों की झूमने की तो तादाद लगी हुई है। जो कि उसके बाद भी अगर आपको बता देना चाहते हैं, अगर आप इधर नज़दीक के हैं तो आप एक बार कथा जरूर सुने। आपका स्वागत है शिव मंदिर के प्रांगण में, और साथ में आपके बच्चे हैं, परिवार है, तो आप लेके उनको आइए, यहाँ पे मेला का आनंद उठाएं। और मेला में बहुत कुछ होने वाला है, बहुत कुछ आया हुआ है, देखने वाला, खेलने वाला, सुनने वाला। लेकिन आपको सबसे बड़ी बात है कि यहाँ सुदर्शनाचार्य महाराज जी मौजूद हैं, जो कि वृंदावन से आए हुए हैं, और अयोध्या से स्वाति शुक्ला जी कथावाचक के रूप में जो कि कथा कहेंगे। और आप ये कथा नहीं सुने तो फिर कोई भी कथा आप नहीं सुन पाएंगे। शिव भक्ति, शिव भक्ति उसको बोलते हैं जो शिव में मैं हो। और साथ में आपको बताते हैं, आपको पूरी तस्वीरें दिखा रहे हैं, पूरी तस्वीरें आप देखिए कि कैसे यहाँ पे मीना बाजार लगा हुआ है, यहाँ पे झूले का व्यवस्था हुआ है, ब्रेक डांस का व्यवस्था हुआ है। वहीं आपको बता देते हैं कि 7 दिनों के अंदर कहीं भी इतना व्यवस्था नहीं हो पाता है, लेकिन यहाँ पे बनकटा के शिव मंदिर पे ये व्यवस्था हुआ है। कहीं ना कहीं तो मंदिर का भी प्रभाव पड़ता है, और माता के उसमें अगर आप मय हो जाते हैं तो फिर भी आपको बहुत सारे प्रभाव पड़ता है। आपको साथ में बता देते हैं कि जो सुदर्शनाचार्य महाराज जी जो कथा कहते हैं, कथा कहने का उनका एक अलग ही तरीका है। और जो स्वाति शुक्ला हैं, स्वाति शुक्ला ने तो सबका दिल ही जीत लिया। देखिए आके बनकटा के शिव मंदिर पे क्या कुछ हो रहा है, और साथ में कथा का आनंद उठाइए। और जितने भी लोग ये हमारे वीडियो देख रहे हैं, वीडियो को शेयर करना ना भूले। कैमरामैन अभिषेक के साथ मैं आशुतोष, स्टेट न्यूज। जय हिंद।